गाइस, क्या आपको पता है नेटिव अमेरिकन अपने आप को कोल्ड, फ्लू, ब्रोंकाइटिस और कई ऐसी बीमारियों से बचाने के लिए प्याज का इस्तेमाल करते थे। हमारे किचन में बहुत कॉमनली पाया जाने वाला प्याज हमें कई सारे हेल्थ बेनिफिट दे सकता है, उसके अंदर जो सल्फर जो इंग्रेडिएंट है उसकी वजह से। अगर आपको बहुत कफ हो गया है तो आप प्याज को स्लाइस में काट लें और उसके ऊपर ब्राउन शुगर फैला दें। ब्राउन शुगर फैलाने के बाद उस प्याज को अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में ढक के रख दें। उसके 1 घंटे बाद आप उस प्याज की स्लाइस को दिन में 2-3 बार एक एक स्लाइस उस प्याज का खा लें। इससे कफ खत्म होता है और अनियन का सल्फर कफ माइक्रोब्स को किल करता है।